क्या आप जानते हैं हमारे देश में दीवारों पर सीमेंट लगाने के बाद उस पर टाइल पत्थर लगाकर उसको खूबसूरत दिखाते हैं, लेकिन विदेशों के लोग इतने स्किल्ड होते हैं कि वो सीमेंट से सुंदर सुंदर डिजाइन बना देते हैं। वहीं कंक्रीट से सीढ़ियां बनाते समय इनके कॉर्नर बनाना बहुत ही मुश्किल होता है, जिसके लिए ये लोग कई तरह के औजारों का इस्तेमाल करते हैं। इससे सीढ़ियों की शानदार फिनिशिंग बनकर तैयार होती है। चाइना में तो पहले से ही लोगों को स्कूल और कॉलेज में कंस्ट्रक्शन का काम सिखाया जाता है, जिससे आगे चलकर लोग बिल्डिंग बनाने में बिल्कुल भी गलती ना करें। वहीं ये देखिए दोस्तों, बड़ी बड़ी बिल्डिंगें बनाते समय अगर पिलर का कुछ हिस्सा बाहर आ जाता है तो उसको कुछ इस तरह काटा जाता है। और तो ये देखिए दोस्तों, जहाजों में किस तरह सीमेंट को ट्रांसपोर्ट करते हैं। सबसे पहले फैक्ट्री से सीमेंट को कट्टों में भरकर बंदरगाहों पर लाया जाता है। इनको जहाजों में लोड करने के लिए इस तरह की